एक सिंपल सी खांसी की दवा और बच्चे की मौत। साउंड्स शॉकिंग ना, बट ये कोई फिल्म का सीन नहीं है, इट इज़ द रियलिटी। हेलो एंड वेलकम बैक टू मेड मस्ती। मैं हूँ पीबी एंड आपका स्वागत है एपिसोड नंबर 3 में, जहाँ हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो हर घर के शेल्फ में होता है, कफ सिरप। हम सोचते हैं कि कफ सिरप काफ़ी नॉर्मल सी चीज़ है, बट इसका ओवरडोज कैन बी लाइफ थ्रेटनिंग। एंड यू नो वॉट, कुछ सिरप्स में होता है कोडेन, सिडेटिंग एंटीहिस्टामिन। अगर इसका ओवरडोज हो जाए तो इट कैन कॉज रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, ड्राउजीनेस एंड इवन एडिक्शन ऑल्सो। एंड रिसेंट न्यूज से आपको शायद ये पता होगी क्या कि मध्य प्रदेश में 14 बच्चों की मौत हो गई सिर्फ कफ सिरप से। इस कफ सिरप में क्या मिला? उसमें मिला DEG, डाई इथाइलिन ग्लाइकोल, जो कि एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है एंड इट वर्क्स एज पॉइजन फॉर लिवर एंड किडनी एंड इट कैन डैमेज इट वेरी क्विकली। आपके इन्फॉर्मेशन के लिए मैं ये बता दूं क्या कि WHO ने भी अलर्ट इशू किया है कुछ इंडियन फार्मेसीज के अगेंस्ट। एंड गुजरात के कुछ फर्म्स पे इन्वेस्टिगेशन चल रही है एंड केरला एंड यूपी गवर्नमेंट ने कुछ सिरप्स को बैन कर दिया है। नेक्स्ट टाइम अगर तुमको कोल्ड कफ या ऐसा खांसी बुखार कुछ हो जाए, डू कंसल्ट योर डॉक्टर एंड उसके बाद ही कोई मेडिकेशन लेना। एंड स्पेशली इन द केस ऑफ चाइल्ड्स एंड न्यूबॉर्न। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर तुमको सिर्फ बॉटल के ऊपर बैच नंबर, एक्सपायरी डेट एंड मैन्युफैक्चरिंग डेट अगर वहाँ पे मेंशन नहीं है, डोंट यूज इट, डोंट डेयर टू यूज इट, जस्ट थ्रो इट अवे एंड प्लीज गो एंड कंसल्ट योर डॉक्टर। सो दैट्स इट फॉर टुडे। स्मार्ट बनो और सेफ रहो। सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन कीप स्माइलिंग। बाय बाय।